नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रविंद्र शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ज्ञान सागर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपको खर्राटे से संबंधित प्रॉब्लम्स के बारे में बताया। खर्राटों के बारे में एक आपको सामान्य जानकारी दी और घरेलू उपचारों के द्वारा हम इसे कैसे दूर कर सकते हैं उसके बारे में बताया। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको खर्राटे के कुछ लक्षण बताएंगे जिससे कि आप और भी कन्फर्म हो सकते हैं खर्राटे की बीमारी आपको है अथवा नहीं, और साथ में और अन्य घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे जो कि हमने पिछले वीडियो में आपको नहीं बताया। वीडियो लंबा बन गया था, इसलिए इस वीडियो में हम आपको बाकी के उपचार आपको बताएंगे। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, खर्राटे के कुछ लक्षण हैं जो कि हम आपको सिलसिलेवार स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। सोने के दौरान यदि आपके नाक में से आवाज़ आती है, दिन में आपको ज़्यादा नींद आ रही है, या फिर ध्यान एकाग्रचित्ता में आपको प्रॉब्लम है, सुबह उठने पे यदि आपके सिर में दर्द है, गले में खराश होने लगती है, नींद में बेचैनी होती है, नींद प्रॉपर नहीं आती है, पूरी नहीं आती है, रात को सोते समय दम घुटना या हाँफना जैसी प्रॉब्लम है, या उच्च रक्तचाप है यानी हाई ब्लड प्रेशर है, रात के समय छाती में दर्द है जिसे एंजाइना कहते हैं हम, खर्राटों में बहुत ज़्यादा आवाज़ आने लगती है, पास होने वाला आदमी तो बिल्कुल परेशान ही हो जाता है, दम घुटने से नींद में बार बार आप जाग जाते हैं। ऐसी समस्या है तो समझ लेना चाहिए कि खर्राटे का हमें इलाज करवाना चाहिए। तो दोस्तों, ये तो हमने आपको लक्षण आपको बता दिए। कुछ घरेलू उपचार हम पिछले वीडियो में आपको बता चुके हैं। अब हम आपको कुछ अन्य घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे जो कि हमने आपको पिछले वीडियो में नहीं बताए हैं। दोस्तों, यदि आपको खर्राटे की प्रॉब्लम है तो आप इलायची का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इलायची का इस्तेमाल जो है सर्दी जुकाम के लिए बहुत अच्छी दवाई मानी जाती है, और जैसा कि हमने बताया कि सर्दी जुकाम से भी खर्राटे आते हैं। तो आप इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है, एक गिलास पानी का ले लें, उसमें आधा या 1 चम्मच इलायची पाउडर मिला लें। अब इस मिश्रण को अच्छी तरह मिलाने के बाद रात में सोते समय इसको पी लें। यदि आप कंटिन्यूस ऐसा करते हैं, अगर इस मिश्रण को आप डेली पीते हैं, तो आप खर्राटे की जो प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम हो जाएगी और बहुत हद तक दूर भी हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, हल्दी का सेवन भी आपके लिए बहुत अच्छा होता है। जैसा कि हम पिछले वीडियो में भी बता चुके हैं कि हल्दी में एक एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुण होता है। हल्दी सूजन को दूर करता है, और जो खर्राटे लेने की प्रॉब्लम है वो इसलिए होती है कि जो हमारे नाक और गले में जो ऊतक हैं वो उनमें सूजन आ जाती है, जिससे वो आवाज़ करने लगते हैं। तो हल्दी लेने से वो सूजन हमारी कम हो जाएगी। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना है, गरम दूध का जो गिलास है उसमें आप जो है हल्दी पाउडर मिला लें, 1 चम्मच मिला लें, आधा चम्मच मिला लें, जैसा आपको उचित लगे उस हिसाब से। सोने से पहले आप इसका इस्तेमाल करें, इस दूध को पिए, और इस दूध को आपको डेली इस्तेमाल करना है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको खर्राटे की समस्या दूर होगी। दोस्तों, इसके अलावा बिछुआ के पत्तों का आप इस्तेमाल करें। अगर आपको वर्ष में खर्राटे कभी कभी आते हैं तो यह शायद मौसम की एलर्जी के कारण हो सकता है, लेकिन यदि आपको कंटिन्यूसली आते हैं खर्राटे तो आप बिछुआ के पत्तों को इस्तेमाल आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सूजन रोधी इसमें भी गुण होता है, हिस्टमीट गुण इसमें भी पाया जाता है। तो बिछुआ के पत्तों का इस्तेमाल आप कैसे करें, हम आपको प्रोसेस बता देते हैं। 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच सूखे बिछुआ के पत्ते डाल लें, इसे 5 मिनट तक उबलने के लिए रख दें। इस मिश्रण को फिर छान लें और सोने से पहले इस गर्म मिश्रण को आप पी लें, मतलब गुनगुना मिश्रण जो है उसको आप पी लें। एलर्जी के मौसम के दौरान इस मिश्रण को आप डेली 2 से 3 बार तक पी सकते हैं। तो कंटिन्यूसली ऐसा पीने से आपको खर्राटे की समस्या जो है ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आप लहसुन का इस्तेमाल करें। लहसुन नाक में जमा बलगम और श्वसन की जो प्रक्रिया है उसको सुचारू रूप से कर देता है। साइनस अगर आपको है तो उसमें भी लहसुन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आपको करना क्या है, सबसे पहले 1 या 2 कच्चे लहसुन आप खा लें, फाँक के खा लें, फिर 1 गिलास पानी पी लें। इस प्रक्रिया को रोज़ाना रात में सोने से पहले करना है आपको। खाना बनाने के समय में लहसुन का इस्तेमाल करें। इस आहार को आप गरम गरम खाएं, तो इससे भी आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। शहद का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, सूजन रोधी गुण होता है शहद में, तो आप इसका इस्तेमाल करें। इसके अलावा शहद गले की परत को चिकना बना देता है, जिससे सांस लेने में आपकी परेशानी दूर हो जाती है। गर्म पानी में 1 गिलास शहद 1 चम्मच मिला लें, 1 गिलास गर्म पानी लेके, और इस मिश्रण को आप रोज़ाना रात में सोते समय लें।
इसके अलावा आप हर्बल टी का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें शहद मिला के आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा आप करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा कैमोमाइल का इस्तेमाल करें। कैमोमाइल के जो फूल आते हैं उसका आप इस्तेमाल करें, उसको भी आप 1 कप पानी के अंदर मिला लें और 15 मिनट तक इसको उबाल लें। इसके बाद इस पानी को छान लें। छानने के बाद इसमें शहद मिलाएं और रात को सोते समय इसको इस्तेमाल करें। तो हमने आपको बहुत सारे घरेलू उपचार बता दिए हैं जिसके द्वारा आप जो है खर्राटे की समस्या से निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रहे कुछ आयुर्वेदिक और घरेलू उपचार जिसके द्वारा आप खर्राटों की समस्या से निजात पा सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा कुछ मेडिसिन भी हैं, वो हम आपको बता देते हैं जिससे भी आप खर्राटे से निजात पा सकते हैं। पर दोस्तों उसको बताने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि आपको डॉक्टर की सलाह के बिना इन दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करना है जो हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य केवल आपको एक जानकारी देना है। यह एक एजुकेशनल वीडियो है। हम नहीं चाहते हैं कि आप बिना डॉक्टर की सलाह के इन दवाइयों का इस्तेमाल करें, क्योंकि यदि आप बिना डॉक्टर की सलाह के इन दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी सेहत को गंभीर नुकसान हो सकता है। तो इसलिए यह वीडियो कभी भी आपको यह सलाह नहीं देगा कि आप इन दवाइयों का इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के करें। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं, आपको बताते हैं। एरमोड नाम से एक मेडिसिन आती है जो 150 mg की एक टैबलेट है। आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, पर डॉक्टर की सलाह से। हम आपको एक सामान्य जानकारी दे रहे हैं कि यह दवाई जो है ये उपयोगी होती है खर्राटों के लिए। इसके अलावा मोडाफिल नाम से भी एक 100 mg की टैबलेट आती है। इसके अलावा मोडालर्ट नाम से भी 100 mg की एक टैबलेट आती है। मोडाटेक नाम से भी आती है। वाकलैट नाम से भी आती है और वेलमोड नाम से भी 100 mg की टैबलेट आती है। तो ये कुछ टैबलेट हैं जो कि खर्राटों की समस्या में फ़ायदा पहुंचाती हैं, परंतु जैसा कि आप जानते हैं कि इनके अलावा इनके साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, इसलिए आप डॉक्टर की सलाह लें और यह ध्यान में आप ज़रूर रखें। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, और जो ज़रूरतमंद लोग हैं जो इस समस्या से परेशान हैं, कम से कम आप उन तक तो यह वीडियो ज़रूर शेयर करें। यदि इस वीडियो को शेयर करने से अगर उनको कुछ फ़ायदा होता है तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि नए नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आपको मिल सकें। धन्यवाद दोस्तों।